हेलो दोस्तों, ये पोकलेन मशीन है जिसका ये देखिए पिस्टन जो दिख रहा होगा, ये कितना अच्छा लाइट मार रहा है। ये सब कुछ ठीक ठाक है। इसको खोल खाल के चेक कर रहे थे। और ये देखिए हेड जो आपको दिख रहा है ब्लैक हो गया। ये डीजल जलने की वजह से ब्लैक हो जाता है, पर इससे कोई दिक्कत नहीं है। इसको सफाई कर दिया जाएगा। उसके बाद ये ब्लॉक है, इसको ब्लॉक बोलते हैं, जो आपको सामने दिख रहा होगा। और इसके बाद आपको क्रैंक शाफ्ट दिखाएंगे। ये देखिए इसका नाम क्रैंक शाफ्ट है, जो ये इंजन में रहता है। उसके बाद ये लाइनर है, इसी की वजह से इंजन ऑयल में पानी मिक्स हो रहा था, इसका ओरिंग कट गया था, तो इसलिए जो दिख रहा होगा। ये देखिए उसके बाद आपको गैस किट है, ये इसको गैस